शिरीन, आज मौसम कितना प्यारा है। हाँ, अब तुम भी प्यारी लग रही हो। थैंक यू। ईद से पहले ना आज ईद का चांद लग रही हो माशाल्लाह। हैं? मैं कहता हूँ इसी खुशी में ना कुछ ऐसा गुनगुनाओ कि दिल को ना सुकून मिल जाए। बोलू? काले देनी बाज देनु काले नग दे, दूर दूर जावे मैनू काले रंग दे। आपने बोला सुनाने के लिए तो मैंने सुनाया। काले देनी बाज देनु काले नग दे। रहने दो, मौसम भी खराब हो गया।